होंडा सिटी आई है हमारे पास। इसमें कट ऑफ इंस्टॉल करना है। काफ़ी ज़्यादा लोगों की डिमांड है कि कंप्लीट प्रोसेस हमें दिखाया जाए। इस वीडियो में आपको कंप्लीट इंस्टॉलेशन दिखाएंगे, उसके बाद आपको इसका साउंड चेक करवाते हैं। Got my heart stuck on desire, 'cause I want to keep you close. And if you can burn my fire, I don't want to let you go. I'm stuck in the middle of the night, 'cause फाइनली इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुकी है। अभी ये ऑफ कंडीशन में मैं एक्सीलेटर दे रहा हूँ तो गाड़ी का साउंड जो है वो बिल्कुल नॉर्मल है। अब मैं इसको ऑन करता हूँ और फिर साउंड चेक करवाता हूँ। अगर आप भी अपनी गाड़ी मॉडिफाई करवाना चाहते हैं या कार मॉडिफिकेशन से रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट बाय करना चाहते हैं, स्क्रीन पे हमजा उसका नंबर मिल रहा है। इस नंबर पर रब्ता करके आप मुझे डिटेल भी ले सकते हैं और अपना ऑर्डर भी प्लेस करवा सकते हैं। कैश ऑन डिलीवरी सर्विस ऑल ओवर पाकिस्तान अवेलेबल होगी।